हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल परफेक्ट कंप्यूटर सॉल्यूशन। दोस्तों, ये हमारे HP का 1005 प्रिंटर है। इसमें हम पावर केबल लगाकर ऑन कर चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही है। इसमें स्कैनर प्रॉब्लम आ रही है। स्कैनर ये खड़ की आवाज़ कर रहा है और डिस्प्ले पर एरर शो कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करने के लिए हम इसका जो सबसे पहले स्कैनर को ओपन करेंगे। तो इसके लिए हम इसका एक पैनल को ओपन करके इसकी पैनल केबल को बाहर निकाल लेंगे। फिर इसके बाद ये इसके स्कैनर के ऊपर जो ग्लास वाला कवर है इसके सारे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। एक एक कर हम इसके सारे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद हम इसको यहाँ से ये लॉक होते हैं, तो ये लॉक को उठाकर इसको ये केबल पैनल केबल को इसके अंदर से निकाल लेंगे और एक गिलास वाले कवर को हटा लेंगे। और हम इसको चेक करेंगे कि गियर वगैरह सब सही है कि नहीं। गियर वगैरह सब अच्छे से वर्क कर रहे हैं। तो इसके लिए हम इसकी जो ये स्कैनर केबल है इसको चेंज कर चेक करेंगे। तो इसके लिए हम ये जो इसका साइड वाला कवर है इस कवर को ओपन कर लेंगे, साइड वाले ढक्कन को। और जो इसकी स्कैनर केबल और ये पैनल केबल जो कार्ड में लगी हुई है इन दोनों केबल को, ये स्कैनर केबल को ब्लैक वाली स्कैनर केबल है इसको बाहर निकाल लेंगे। और ये यहाँ से ये इसकी पैनल केबल को भी बाहर निकाल लेंगे। और इसकी जो स्कैनर केबल को निकाल कर यहाँ से लॉक में से निकाल कर इसको यूँ बाहर की तरफ निकाल लेंगे, सीधा कर लेंगे केबल को। और ये यहाँ से केबल को हम बाहर निकाल लेंगे अंदर की तरफ, स्कैनर वाली केबल को। इस केबल को ये चिपकी हुई है, गम लगा हुआ है, इसको भी यहाँ से निकाल लेंगे। और इसके बाद हम ये जो स्कैनर का जो बेस है इस पर लगे स्क्रू को ओपन कर लेंगे। ये स्क्रू ओपन करने के बाद हम केबल को ये CCD स्कैनर और मोटर पैनल से बाहर निकाल लेंगे। और ये केबल पे जो गम लगा हुआ है इसको यहाँ से ये केबल को हटा लेंगे। और इसमें ये हम ये न्यू केबल सेटअप करेंगे। इस केबल को सेट करेंगे। इसके लिए हम पहले इसको ये CCD स्कैनर में अटैच कर देंगे और एक तरफ से इसको मोटर की तरफ अटैच कर देंगे। और इसको ये यहाँ से यूँ घुमाकर इसको कवर लगा देंगे। इस कवर को फिक्स कर इसके जो दोनों स्क्रू थे इन स्क्रू को कस देंगे।
ये इसको लॉक में फंसा देंगे, केबल को लॉक में लगा देंगे और यहाँ से भी केबल को हम सीधा करके मोड़ देंगे और इस केबल को ये लॉक में लगा देंगे। और लॉक में लगाने के बाद हम इसको स्कैनर यूनिट को एक साइड पर रखकर इसको ये बीच में से जो इसमें जहाँ से ये घूमता है उस जगह से दबाकर इसको सेट कर देंगे ताकि स्कैनर इधर उधर जाए तो केबल फिक्स रहे। थोड़ा स्पेस रख देंगे और ये केबल को यहाँ से निकाल कर बाहर की तरफ निकाल लेंगे। स्कैनर से बाहर की तरफ ये केबल को सीधा करके यहाँ से ये मोड़ देंगे और सेट कर देंगे। और ये केबल को यहाँ स्कैनर से स्कैनर बेस से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। और बाहर निकाल कर इसको यहाँ से घुमाकर इसको सेट कर देंगे ताकि ये कार तक आसानी से पहुँच सके। इस तरह हम स्कैनर केबल और पेनर केबल को सेट कर देंगे और दोनों को पावर कार्ड में लॉजिक कार्ड में अटैच कर देंगे। अटैच करने के बाद हम ये इसका ऊपर वाला जो ग्लास है इस ग्लास को भी स्कैनर पर फिक्स कर देंगे। पैनल केबल को बाहर निकाल लेंगे ग्लास वाले पैनल से। ये बाहर निकाल कर इसको फिक्स कर देंगे। फिक्स करने के बाद हम इस पे ये पैनल को अटैच करेंगे पैनल केबल को लगाकर और हम पावर केबल लगाकर प्रिंटर को ऑन करेंगे। ये हमारा प्रिंटर इनिशियलाइज हो रहा है। जो स्कैनर खड़ खड़ की आवाज़ कर रहा था वो आवाज़ भी अब नहीं आ रही है और ये स्कैन करेंगे हम और प्रिंटर भी रेडी बता रहा है। पहले एरर आ रही थी और जेरोक्स करेंगे तो स्कैनर भी इधर उधर आसानी से रनिंग कर रहा है। ये हम जेरोक्स करेंगे तो ये देखो दोस्तों ये स्कैनर हमारा ये आसानी से स्कैन कर रहा है और कोई खड़ खड़ की आवाज़ नहीं आ रही है। इस तरीके से ये हमारे इसमें केबल ख़राब थी। ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।